नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर चंद्रभूषण कुमार चौधरी आप सबका अपने चैनल यूट्यूब पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, मेरे चैनल को हमेशा नए नए वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे न्यू वीडियो की, और लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। आज का टॉपिक है निबुलाइजेशन। जब सर्दी होती है तो आप का बेस्ट ट्रीटमेंट सर्दियों के लिए निबुलाइजेशन होता है, और आप निबुलाइज करें। बहुत सारी दवाएं जो हैं उनको खाने से बहुत लोग कतराते हैं। छोटे बच्चे को भी दवा किसी को पसंद नहीं होती, तो आप प्लीज़ निबुलाइज करें। निबुलाइज कैसे करना है दोस्तों? निबुलाइज करेंगे, ये हमारा रहा निबुलाइज का मशीन, ये रहा हमारा है। तो हम करते क्या है कि इसको ऐसे ओपन करेंगे, ठीक है, ओपन करेंगे, और यहाँ ये मार्क है, मार्क क्या होता है 1 2 3 4 5 ऐसे। तो हम क्या करते हैं, अगर छोटे बच्चे हैं, जैसे कि छोटे बच्चे 6 महीने से कम, चलो हम पहले मानते हैं अगर 1 महीना का बच्चा है, तो 1 महीने के बच्चे के लिए हम 3 सीसी NS लेंगे। 3 सीसी NS, 3 सीसी का मतलब कि 1 2 3, यहाँ 3 मार्क है लिखा हुआ, वहाँ 3 सीसी NS। NS मतलब कि ये वाला नॉर्मल स्लाइन, ठीक है। NS मतलब सोडियम क्लोराइड। उसके बाद में इसमें डालेंगे 3 सीसी, ठीक है। 3 सीसी यहाँ तक डालेंगे, यहाँ लिखा मार्क रहता है 3 सीसी यहाँ डालेंगे। उसके बाद में 3 बूंद 3 ड्रॉप्स ऑफ एस्थलीन, ये एस्थलीन है, ठीक है। इसको ये एक इसमें से निकालेंगे, ये एस्थलीन है, ठीक है। इसको 3 बूंद डालेंगे, ठीक है, 3 बूंद डालेंगे। उसके बाद में इसको बच्चे के लिए, छोटे बच्चे के लिए, है ना, 1 महीने तक के बच्चे के लिए, इसको मुंह में मास्क को लगाएंगे और फिर चालू करेंगे। ऐसे ही करते करते दोस्तों, जब ये भाप पूरी खत्म हो जाएगी तो फिर 20 मिनट रुकना है। 20 मिनट रुकने के बाद में फिर से भाप, फिर से इसी तरह 3 सीसी डालेंगे, 3 सीसी, ओके। NS को डालेंगे, फिर 3 बूंद एस्थलीन का ड्रॉप डालेंगे, इस एस्थलीन के ड्रॉप से 3 बूंद। उसके बाद में फिर भाप देंगे, फिर 20 मिनट रुकेंगे, फिर भाप देंगे, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चों को, जैसे मतलब आप सुनते होंगे जो पसली मार रहा है, या मतलब बच्चे को बहुत ज़्यादा ये घबराहट है, बच्चे सांस लेने में तकलीफ है, तो इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों 0 20 40 0 20 40। So if you are going to nebulize, then start 3 cc NS, then 3 drops of एस्थलीन। उसके बाद में आप अपने बच्चे को निबुलाइज कर सकते हैं, जो 1 महीने तक के बच्चे हैं। 6 महीने वालों के 5 बूंद डाल दो, फिर ऐसे ही चलेगा 0 20 40, पहले डालेंगे, पहले अभी डालेंगे, फिर 20 मिनट रुकेंगे, फिर से निबुलाइज करेंगे, फिर से 20 मिनट रुकेंगे, फिर से निबुलाइज करेंगे। ऐसे करके 3 बार करना है, ठीक है। और जैसे अब बड़े बच्चों के लिए, ठीक है, तो बड़े बच्चों के लिए हम 3 सीसी लेंगे NS, 3 सीसी तो सब में लेंगे, ठीक है। NS लेंगे, 3 सीसी NS लेंगे, नॉर्मल स्लाइन। फिर अब जैसे जैसे बच्चे बढ़ोंगे वैसे ज़रूरत के हिसाब से 1 ml डालेंगे आपको एस्थलीन। उसके बाद में फिर मतलब ऐसे ही भाप लेना है 0 20 40। शून्य पहला जब स्टार्ट करेंगे शून्य काल होगा, फिर 20 मिनट इंतजार करेंगे, फिर शुरू करेंगे तो फिर 20 मिनट बाद ऐसे करके होगा। और जब बहुत ज़्यादा, इसको बहुत ज़्यादा
सांस लेने में तकलीफ है, जो अस्थमा हो गया, COPD हो गया, है ना, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज हो गया, वैसे लोगों को सबसे पहले हम बुडासोनाइड, ये बुडेसोनाइड है, ये देखो बुडेसोनाइड, ठीक है। तो बुडेसोनाइड को हम क्या करते हैं, उसको 3 सीसी नहीं डालेंगे, सीधा ये तोड़ेंगे बुड़ी, इसको पूरा निचोड़ करके डालेंगे और तुरंत भाप देंगे ताकि जल्दी से जल्दी फायदा करे। फिर से NS डालेंगे पूरा कंप्लीट, NS डालकर फिर से भाप देंगे पूरा। तो ये आपको सर्दियों से जो अस्थमा के पेशेंट हैं, जो COPD के पेशेंट हैं, एम्फिसीमा के पेशेंट हैं, जिनको सांस लेने में तकलीफ हो रही है ना, वैसे लोगों को बहुत सारी दवाइयाँ खाने की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ नेबुलाइज करके आप ये कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपको भाप लगता है तो मतलब बच्चे को बहुत जल्दी राहत होती है, सियानों को राहत होती है, सबको राहत होती है। कृपया इन्हीं प्रोसेस का उपयोग करें, क्योंकि नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये 4-5 महीने बहुत तकलीफ होती है सर्दी के कारण, और एक तरह का पूरी तरह से ये एपिडेमिक होने लगता है, ये चीज़ें चारों तरफ फैलने लगती है। आप कृपया इसका ख्याल रखें। ओके, थैंक यू। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, लाइक करें। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू।